जी अस्सलाम वालेकुम जी सबको। ये मेरी ब्लॉगिंग का दूसरा दिन है और तूफ़ान जो है वो अपने पूरे ज़ोर में जारी है। आपको मैं दिखाता हूँ अभी। आज न्यूयॉर्क में एमरजेंसी डिक्लेयर हो चुकी है और हमारे जो मेयर है न्यूयॉर्क सिटी के, उन्होंने कहा है कि कोई भी अनलेस कोई बहुत इमरजेंसी हो, कोई भी सड़कों पे ना हो, रोड्स पे ना निकले, सब घर बैठे। तो आज सारे ऑफिस बंद हो गए हैं, हर चीज़ बंद हो गई है। मैं आपको अपनी स्ट्रगल दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, ये इतनी बर्फ़ है इस वक्त। ये देखिए, इस वक्त न्यूयॉर्क सिटी में और न्यू जर्सी में इस वक्त ये तूफ़ान जो है वो चल रहा है। ये देखिए, हर जगह आप यहाँ से देख सकते हैं कि ये आई एम सॉरी, मेरी इतनी व्लॉगिंग अभी बहुत अच्छी नहीं है, तो कोशिश मेरी है कि आपको दिखा सकूं कि हालात कैसे हैं। ये देखिए, पूरी यहाँ पे, ये देखिए, ये मेरी टांग अंदर जा चुकी है और ये दूसरी टांग अंदर गई। डिक्लेयर हो चुकी है आज। मैं असल में बीच के पास रहता हूँ, बिल्कुल मैं कोस्ट पे रहता हूँ, तो मैं दिखाना चाह रहा था कि मैं बीच की क्या हालत है। पता नहीं वो इजाज़त देते हैं जाने की अंदर कि नहीं, आई होप दे दें। आई एम सॉरी अगर अभी व्लॉगिंग इतनी अच्छी नहीं जा रही, लेकिन टाइम के साथ साथ बेहतरियाँ आएंगी। ये देखिए, इस वक्त मैं मेन रोड की तरफ आ गया हूँ और मुझे ये भी डर है कि पुलिस ना मुझे रोक ले, क्योंकि इस वक्त अलाउ नहीं है। ठीक है, अलाउ नहीं है। जो है वो बिल्कुल जारी है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ है कि अमेरिका में और न्यूयॉर्क में निज़ाम बहुत अच्छा है कि अभी आज आप देख रहे हैं कि इतना तूफ़ान है और बाय टुमारो इफ़ द स्टॉर्म स्टॉप्स, कल तक रोड्स क्लियर है। ये लोग क्लियर कर देंगे। इसको चढ़ना बहुत मुश्किल हो रहा है। आप ये देख सकते हैं कि कितनी बर्फ आ गई है।
जी तो अभी मैं वापस अपने घर की तरफ जा रहा हूँ। आप देख सकते हैं हालत न्यूयॉर्क सिटी की, और मेरी ऐनक की भी ख़राब हो चुकी है। ये देखिए, बिल्कुल कोई भी इस वक्त ऐसे टाइम पे घर से नहीं निकलता। कुछ लोग हैं जो आपको नज़र आएंगे मेरी तरह, और ये देखिए इतनी बर्फ़ है कि स्टेयर्स जो हैं वो बिल्कुल नहीं नज़र आ रही। बस अपने तुक्के से आपने जिधर जाना है आप जाए। सो दिस इज़ इट गाइज। ये था आज का व्लॉग, मेरा व्लॉग नंबर 2। न्यूयॉर्क में किस तरह तूफ़ान आ रहा है। कल के व्लॉग में देखेंगे कि अगर तो ये तूफ़ान ख़त्म होता है तो उसके बाद क्या असरात छोड़ के जाता है, और किस तरह न्यूयॉर्क की डेली लाइफ जो है वो चलती है। कोशिश करता रहूँगा कि आपको अपनी लाइफ का इसी तरह हिस्सा बनाता रहूँ और दिखाता रहूँ, और आपको पसंद आए तो आप ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा डेली वीडियोस के लिए। थैंक यू वेरी मच, आपने अपना टाइम दिया। टेक केयर।